नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे अपने जीवन में। आज मैं आप लोगों के सम्मुख रामधारी सिंह दिनकर जी की एक और सुप्रसिद्ध कविता कृष्ण और कर्ण संवाद, जो बहुत ही प्रख्यात कविता है, इसको आप लोगों के सम्मुख लेके प्रस्तुत हुआ हूँ। अगर इस कविता में किसी प्रकार की त्रुटि हो तो उसके लिए मैं आपसे क्षमा प्रार्थी हूँ। तो ये कविता इस प्रकार है। भगवान सभा को छोड़ चले करके रणगर्जन घोर चले, सामने कर सकुचाया सा आ मिला चकित भरमाया सा, हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथ चला परस्पर बात चली, समदम की टेढ़ी घात चली, शीतल हो हरि ने कहा हाय अब शेष नहीं है कोई उपाय, हो विवश हमें धनु धरना है, शत्रु समूह को मरना है, मैंने किंतु कितना कुछ कहा नहीं, विश्वंग कहाँ तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है, चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती की मरण केवल, हे वीर तुम ही बोलो अकाम क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम, हे वीर तुम ही बोलो अकाम क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम, वह भी कौरव को भारी है, मती गई की मूड की मारी है, दुर्योधन को बोधू कैसे इस रण को अवरोधू कैसे, सोचो क्या दृश्य विकट होगा रण में जब काल प्रकट होगा, बाहर सोड़ित की तपधारा है, भीतर विधवाओं की पुकार, निरसन विस्मरण चिल्लाएंगे बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे, चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओट धरूं, सब राह बंद मैंने जब पाया, हाँ एक बात यदि तू माने तो शांति नहीं जल सकती है, सम्राज्ञी अभी टल सकती है, पा तुझे धन्य है दुर्योधन, पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन, तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे, तू संग ना उसका छोड़ेगा, वह क्या रण से मुख मोड़ेगा, क्या अघटनीय घटना कराल, तू पृथा कुछी का प्रथम लाल, बनसूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है, सरचाप उठाए 8 पहर पांडव से लड़ने को तत्पर, माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी, किस्मत के फेरे में पड़कर पा प्रेम बसा दुश्मन के घर, निज बंधु मानता है पर को कहता है शत्रु सहोदर को, पर कौन दोष है इसमें तेरा, अब कहाँ मान इतना मेरा, चल होकर संग अभी मेरे, है जहाँ 5 भ्राता तेरे, बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोद मनाएंगे, कुंती का तू है तनय ज्येष्ठ, बल बुद्धिशील में परम से, मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम, आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे, पदत्राण भीम पहनाएगा, धर्मा चीप चौवर डुलाएगा, पैरे पर पार्थ प्रवर होगा, सहदेव नकुल अनुचर होंगे, भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी, आहा अरे आहा क्या दृश्य शुभग होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा, सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे, खोई मणि को जब पाएगी, कुंती फूली न समाएगी, रण अनायास रुक जाएगा, कुरुराज स्वयं झुक जाएगा, संसार बड़े सुख में होगा, कोई ना कहीं दुख में होगा, सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे, कुरुराज समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ, यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे, कौरव को तज रण रोक सके, भूखा हर भावी सोख सके, सुन कर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ, फिर कहा बड़ी यह माया है केशव, कैसी होगी वह माँ कराल, निज तन से जो दे शिशु को निकाल, धाराओं में धर आती है अथवा जीवित दफनाती है, सेवती मांस दस्तक जिसको पालती, उदर में रख जिसको जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रिधुर पिलाती है, आती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वह नारी नहीं, हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर ना अधिक कुछ कहिए, सुनना ना चाहता तनिक समझ, जिस माँ ने मेरा किया जनन, वह नारी नहीं कुल पाती थी, सर्पणी परम विकराली थी, पत्थर समान था उसका ही था, सुध से समाज बढ़कर प्रिय था, गोदी में आग लगा कर मेरा कुलवंश छिपा करके, दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया, माँ का पै भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने, वह तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भौवें मुझ पर तनी रही, कन्या वह रही अप्रेरिता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता, मैं जाति गोत्र से हीन दीन, राजाओं के सम्मुख विलीन, जब रोज अनादर पाता था, कै शूद्र पुकारा जाता था, पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं, मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनंत में सहता था, सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा, छिपकर भी तो वह सूझ न ले सकी, छाया अंचल की दे न सकी, पर
पाँच तने फूली फली पर पाँच तने फूली फली, दिन रात बड़े सुख में भूली, कुंती के गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब अकुलाती है, क्या हुआ कि अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र के हो जाने पर, सुत के धन दान गंवाने पर, या महाविनाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर नारियां सदैव हो जाती हैं, बिछुए को गले लगाती हैं। कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझसे दूर खटी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वह साप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएंगे, कुंती को काट न खाएंगे। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुखिया पांडव की जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है, यह अभिनंदन नूतन क्या है। केशव बोलो यह परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब था समाज निष्ठुर निर्दय, किंचित न स्नेह दर्शाता था, विस्वयं सदा बरसाता था। उस समय सुअंक लगा करके, अंचल के तले छिपा करके, चुंबन से कौन मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजू किसको, राधा को छोड़ भजू किसको, जननी मैं वहीं तजू किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसका स्नेह पा बड़ा हुआ, किसने मुझको सम्मान दिया। नृपता दे महिमा वान किया, अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख। भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर वह कहते जिसे असल जीवन देने आया, वह दुर्योधन वह नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सहोदर भ्राता से। राजा रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सम्मान जगत के ला करके। कर्तव्य क्या क्या ना किया उसने मुझको नवजन्म दिया। उसने है ऋणी कर्ण का रोम रोम, है ऋणी कर्ण का रोम जो जानते सत्य और सूर्य सोम। तन मन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, हे केशव सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, मैं उसे न कभी छोड़ूंगा। सच है मेरी आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे बल पर ही ठाना है उसने महासमर पर। मैं कैसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रहसास सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयश उससे पाया। अब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय जब छाने को है, तज उसे भाग यदि जाऊंगा, कायर कृतज्ञ कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, किसको होगा इसका प्रत्यय। संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं नहीं सहूंगा विषम डंक, अर्जुन पर भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति गई। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई भी कहीं न चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्यागशील जब योगदान, मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहलाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे आर, कुंती के मुख से कृपाचार। सुन वही हुए लज्जित होते, हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, हे केशव नौका अब तट छोड़ चली। कुछ पता नहीं किस ओर चली, यह बीच नदी की धार। मुझे सूझता नहीं कुल किनार, मुझे ले लील भले यह धार। मुझे लौटना नहीं स्वीकार, मुझे धर्मराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके, सिर उठा चलूँ कुछ तन करके। झूठ मूठ में रस क्या है, केशव यश सुयश क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना ना नाम जो ले सकते हैं, परिचय न तेज से दे सकते हैं। ऐसे भी कुर नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर चलता ना छत्र पुरखों का दर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है। सब देख उसे ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुलगोत्र नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक बस धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे खोजने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, मैं अपने प्रण से विचरूंगा क्या। रण में कुरपति का विजय वरण, या पार्थ हाथ का कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही मति है मेरी, तीसरी नहीं गति है मेरी। मैत्री की बड़ी सुखद छाया है, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरवर हो। अलग खड़ा कटवाता है, खुद अपने नहीं कट जाता है। सिर नर की बाह गही मैंने,
जिस तरु की छा गई मैंने उस पर वार न चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा, जीते जी उसे बचाऊंगा या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रत्न, हे माधव मित्रता बड़ा अनमोल रत्न, कब उसे तोल सकता है धन। धरती की तो क्या बिसात आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी उस पे न्यौछावर कर दूं, कुरुपति के चरणों में धर दूं। सिर लिए स्कंद पे चलता हूँ, उस दिन के लिए मचलता हूँ। यदि चले वज्र दुर्योधन पर, ले लूँ अपने पर ऊपर, कटवा दूँ उसके लिए गला, चाहिए मुझे और क्या भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज या पाएंगे कुरुराज, राज लड़ना बस मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको ना कुछ कहीं पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कुरुराज चाहता मैं कब हूँ, कुरुराज चाहता मैं कब हूँ, सम्राज चाहता मैं कब हूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, क्या माधव केशव आपने भी ये नहीं जाना, क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको ना आज तक पहचाना। जीवन का मूल्य समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धनराशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगणित समृद्धियों का संचय दे दिया। मित्र दुर्योधन को तृष्णा छू भी ना सकी मन को, वैभव विलास की चाह नहीं कोई परवाह, बस यही चाहता हूँ केवल। दान की देवी सरिता निर्बल, करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज क्या है केशव, पाता क्या नर कर प्राप्त विभव। चिंता प्रभुत्व अत्यय हास, कुछ चाकित्स्य कुछ छड़ विलास, पर वह भी यही गंवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं कंचन का भार न ढोते हैं, पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रत्न लुटाने को। जग में कुछ ले जग से कुछ भी ना ले जाते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रसादों का कनकाब शिखर, होते कबूतरों के ही घर। महलों में गरुड़ न होते हैं, महलों में गरुड़ न होते हैं। कंचन पर कभी न सोते हैं, रहता वही कहीं पहाड़ों में। सैलों की फटी दरारों में, होकर सुख समृद्ध के अधीन। मानव होता निस्तप क्षीण, सत्ता किरीट मणिमय आसन। करते मनुष्य का तेज हरण, नर विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुष्य खो जाता है चांदनी पुष्प छायों में पल। नर भले सुमधुर कोमल, पर अमृत कलेश को पिए बिना, पर अमृत कलेश को पिए बिना। आतप अधड़ में जिए बिना वह पुरुष नहीं कहलाता है, जो विघ्नों को गले लगाता है। उड़ते जो झंझावातों में, पीते सो वारी प्रपातों में। सारा आकाश अयन जिनका, विषधर भुजंग भोजन जिसका, वे ही फड़िबंद छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण है मैं पक्षीराज, मैं गरुड़ कृष्ण मैं पक्षीराज। सिर पर ना चाहिए मुझे ताज, दुर्योधन पर है विपद घोर। रण सकता ना किसी विधि उसे मोड़, रण खेत पाटना है मुझको, अहिसाब काटना है मुझको। संग्राम सिंध लहराता है, सामने प्रलय गहराता है। रह रह कर भुजा फड़फड़ाती है, बिजली सी नसें कड़कड़ाती है। चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतू की समर में डूब मरूं। अब देर नहीं की जाए केशव, अवसेर नहीं की जाए केशव। धनु की डोरी तंडाने दो, संग्राम तुरंत थम जाने दो। तांडवी तेज लहराएंगे, संसार ज्योति कुछ पाएगा। हाँ एक विनय है मधुसूदन, हाँ एक विनय है मधुसूदन, मेरा यह जन्म कथा गोपन। मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे दबा रहिए। वे इसे जान यदि पाएगा, सिंहासन को ठुकराएगा। साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे। मैं भी ना उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से ना छूट कर पाएंगे। अच्छा अब चल प्रणाम आर्य, अच्छा अब चला प्रणाम आर्य। हो सिद्ध समर में शीघ्र कार्य, रण में ही अब दर्शन होंगे। सार के चरण स्पर्श होंगे। जय हो दिनेश नभ में विहरे, भूतल में दिव्य प्रकाश बहरे। रथ से राधे उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर सतबार धन्य। केशव बोल रहे हैं, हे वीर तुम जैसे पुरुषों को सतबार धन्य। तुझसा ना कोई मित्र अन्य, तू कुरुपति का ही नहीं प्राण, नरता का है भूषण महान। तू कुरुपति का ही नहीं प्राण, नरता का है भूषण महान। तो आशा करता हूँ ये कविता आप लोगों को अच्छी लगे, और इसे अगर आपको पसंद है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें, और मिलते हैं एक और नई कविता के साथ।